दोस्तों जीके ट्रिक्स प्रणव चैनल पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको साउंड की प्रॉपर्टीज बताने वाला हूं। ध्वनि के गुण, इसकी ट्रिक है पी फॉर प्रगति। पी फॉर प्रगति, पी से हो जाएगा पिच या तारत्व, प्र से हो जाएगा प्रबलता, ग से हो जाएगा गुणता और ती से हो जाएगा तीव्रता। अब हम इसके गुणों को पढ़ेंगे कि इनका गुणों का कहाँ कहाँ पर क्या क्या महत्व है। पहला गुण है पिच या तारत्व, जिससे ध्वनि के मोटे या पतले होने का ज्ञान होता है। तारत्व निर्भर करता है आवृत्ति पर। यदि आवृत्ति अधिक होगी तो तारत्व भी अधिक होगा, तो ध्वनि पतली होगी, और यदि आवृत्ति कम होगी तो तारत्व भी कम होगा, तो ध्वनि मोटी होगी। अगला गुण है हमारा प्रबलता, जिससे ध्वनि धीमी या तेज सुनाई देती है। प्रबलता अधिक होगी तो ध्वनि तेज सुनाई देगी, और यदि प्रबलता कम होगी तो ध्वनि धीरे सुनाई देगी। गुणता, दो अलग अलग वाद्य यंत्रों से निकली समान आवृत्ति व समान तीव्रता की ध्वनियों में अंतर गुणता के आधार पर ही किया जाता है। लास्ट गुण है हमारा तीव्रता। इसमें ध्वनि तीव्र सुनाई देती है, और तीव्रता का मात्रक क्या है? डेसिबल। तो दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर कीजिए, और यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।